Subscribe and press the bell icon for latest update. केदारनाथ में पुनर्निर्माण के तहत होने वाले कार्य व पर्यावरण व स्थानीय परिस्थितियों को ध्यान में रखकर किए जाएंगे। केदारनाथ मंदिर परिसर को चारों तरफ से 100 फीट चौड़ा किया जाएगा। साथ ही मंदिर से संगम तक चौड़े किए जाएंगे। 250 मीटर पैदल मार्ग पर पहाड़ी शैली के पत्थर बिछाए जाएंगे, जिससे आगामी यात्राओं में केदारनाथ में श्रद्धालुओं को बेहतर सुविधाएं दी जा सकेंगी। केदारनाथ रीडेवलपमेंट के तहत गौरीकुंड केदारनाथ मार्ग को बेहतर किया जा रहा है, तो वहीं घोड़ा खच्चरों के संचालन के रामबाड़ा केदारनाथ मार्ग का निर्माण किया जा रहा है। केदारनाथ मंदिर परिसर में पहाड़ी शैली के पत्थर बिछाए जाएंगे। SPN 9 न्यूज़ रूम की रिपोर्ट।